ये कहानी है गुजरात के एक छोटे से गांव की, जहां मानसून की पहली बारिश ने मिट्टी की खुशबू को फिर से जगा दिया। इस गांव के बाहरी किनारे एक कच्ची पगडंडी पर 3 जीवन, 3 कहानियां और एक परिवार चलता है। बरसात के बाद की शाम इनके लिए सिर्फ टहलने का वक्त नहीं, बल्कि एक रोज का रिवाज है जिसमें पिता मार्ग दिखाते हैं, माँ साथ निभाती है और बेटा हर चीज को पहली बार देख रहा होता है। लालू एक अनुभवी, शांत और रक्षक पिता, गोंगजू कोमल दिल की लेकिन साहसी माँ, और शेरूमणि उनका चंचल, जिज्ञासु बेटा। रास्ते के किनारे गन्ने के खेत, जिनकी पत्तियों पर बारिश की बूंदें अब भी टिकी हैं। लालू हर गंध को पहचानता है। ये उसके अनुभव का नक्शा है जो उसे अपने परिवार को सुरक्षित रखने में मदद करता है। गोंगजू बीच बीच में अपने बेटे को सिखाती है किस रास्ते पर चलना है, किन जगहों से बचना है। शेरूमणि अपनी छोटी टांगों से कभी आगे दौड़ पड़ता तो कभी पीछे मुड़कर देखता। खेतों के ऊपर से गुजरती ठंडी हवा इन तीनों के कानों को छूती है, जैसे प्रकृति खुद उनका स्वागत कर रही हो। बारिश के बाद की ये शाम सिर्फ खूबसूरत नहीं, बल्कि जीवन की सादगी और बंधन का प्रमाण है। जैसे जैसे सूरज ढलता है, आसमान सुनहरी और नारंगी रंग से भर जाता है। लालू रुककर क्षितिज की ओर देखता है। ये उसका तरीका है ये सुनिश्चित करने का
कि घर लौटने का समय हो गया है। गोंगजू अपने बेटे को हल्के से धक्का देती है और वे तीनों एक साथ गांव की ओर लौट पड़ते हैं। उनके कदमों में अपनापन और दिल में ये सच्चाई कि बरसात में भीगकर एक साथ बिताया गया समय ही असली दौलत है।